कोरोना लॉकडाउन के दौरान यात्री ट्रेन सेवाएं भले ही स्थगित हैं, लेकिन जरूरी चीजों की निर्बाध आपूर्ति बनाए रखने के लिए मालगाड़ियों का संचालन बदस्तूर जारी है। मालगाड़ियों के संचालन से जुड़े हजारों रेलवे कर्मचारी सामाजिक दूरी समेत कोरोना वायरस विरोधी अन्य उपायों के साथ पूरी मुस्तैदी से अपनी ड्यूटी को अंजाम देने में जुटे हैं। रेलवे ने सभी राज्य सरकारों से अपील की है कि लॉकडाउन व कर्फ्यू के कारण इन मुस्तैद कर्मचारियों की आवाजाही में किसी भी प्रकार की बाधा न डाली जाए। मुश्किल के इन क्षणों में उनके साथ सहयोग करें। रेल मंत्रालय की ओर से मंगलवार को इस बात पर अफसोस जाहिर किया गया कि रेलवे के बारे में मीडिया की तमाम खबरों को ऐसे प्रचारित किया जाता है जैसे कि रेल यातायात पूरी तरह से बंद हो गया हो। ऐसा नहीं है। लॉकडाउन के तहत रेलवे ने केवल यात्रियों का संचालन 31 मार्च तक बंद किया है, जबकि माल ढुलाई तथा जरूरी चीजों की आपूर्ति के लिए ज्यादातर मालगाड़ियों का संचालन बदस्तूर जारी है।